हमारे अगले अतिथि जिनका मैं स्वागत करना चाहूंगी वो हैं श्री श्याम सुंदर शर्मा जी जो मुंबई के निवासी हैं। वे रसायन अभियांत्रिकी के में शिक्षित स्वास्थ्य नियोजित रहे हैं। वे स्वभाव से अंतर्मुखी हैं तथा सदा कुछ नया जानने और सीखने में रुचि रखते हैं। उन्होंने योग, अक्वाप्रेशर, चुंबकोपचार, रेकी, वेदांत, दर्शन शास्त्र, व्यक्तित्व विकास जैसे विषयों पर अध्ययन किया है। कुछ नया सीखकर आनंद प्राप्त करते हैं तथा पिछले 4 सालों से लेखन, काव्य और नाट्य अभियान क्षेत्र में कार्यरत हैं। आपका हार्दिक स्वागत है सर। यानी कविता किसी दूसरे लोक में थी, वो अवतरित हुई, तो उसके अवतरण की जो प्रक्रिया है उसको मैंने शब्दों में ढालने की कोशिश की है। अक्सर किसी हसीन मोड़ पर जिंदगी ले बैठती है अंगड़ाई। अक्सर किसी हसीन मोड़ पर जिंदगी ले बैठती है अंगड़ाई और फिर से हरे हो जाते हैं दिल के जख्म। फिर से हरे हो जाते हैं दिल के जख्म। जख्मों से फूट निकलता है चश्मा। चश्मा यानी झरना। जख्मों से फूट निकलता है चश्मा चंदेरी एहसासों का। जो बल खाकर बह निकलता है जज्बात की ढलान पर। जो बल खाकर बह निकलता है जज्बात की ढलान पर। इससे पहले कि सोख ले इसे रोजमर्रा की रूखी रेत या सुखा दे कोई फिक्रमंद लम्हा, इसकी हरेक बूंद संजो लेता हूं। इसकी हरेक बूंद संजो लेता हूं और बो देता हूं अंतरंग की अंधी खाई में। इसकी हरेक बूंद को संजो लेता हूं और बो देता हूं अंतरंग की अंधी खाई में। फिर धीरे धीरे पनपते हैं पैने पौधे, जो कंबक चुभते तो बहुत हैं पर लगते हैं उन्हीं में मादक महक वाले शब्द पुष्प। फिर पनपते हैं पैने पौधे, जो चुभते तो बहुत हैं पर लगते हैं उनमें मादक महक वाले शब्द पुष्प। इनकी महक से मदहोश होकर जब तर्क के रेशमी धागे में बड़े जतन से पिरो लेता हूँ कुछ फूल। उनकी महक से मदहोश होकर जब तर्क के रेशमी धागे में पिरो लेता हूँ कुछ फूल, तो बन जाती है कविता और उसमें जान डालती है आप लोगों की वाहवाही। शीर्षक है बूंदे बारिश की। आसमान से उतर पाक ही आती है, पाक यानी पवित्र। बूंदे बारिश की आसमान से उतर पाक ही आती है, ना पालती प्रीत किसी से ना बैर ही पन पाती है। शुरुआती बूंदें तो ऐसी सकुचाई सी आती हैं, कर क्षण भर को शीतल छू मंतर हो जाती है। तप्त त्रस्त समस्त सृष्टि शीतल निर्मल कर जाती है। धो धरा को कोमलता से परिसर भी महकाती है। झुग्गी कुटिया या हो महल जल बिन शर्त पहुंचाती है। बिछा सर्वत्र हरा गालीचा, वसुधा अद्भुत सजाती है। कवि हृदय में श्रृंगार रस के स्पंदन सौम्य जगाती है। भिगो तन मन युवा हृदय रोमांचित कर जाती है।
बरसाती और छतों की, बरसाती यानी रेनकोट, बरसाती और छतों की छटा रंगीन बिखराती है, कलरफुल हो जाता है पूरा माहौल भीड़ में देखो तो। बरसाती और छतों की छटा रंगीन बिखराती है, कहीं सींचती खेतों को फसल खूब बढ़ाती है, भुट्टे पकौड़े चाय मदिरा, भुट्टे पकौड़े चाय मदिरा सेवन का स्मरण कराती है, कर प्रेरित सैर सपाटे को खुशियों के रंग बिखराती है। पर मुफलिसी के आलम में, पर मुफलिसी के आलम में आफत सी बनकर आती है, चूकर छत दर दीवारों से सीलन घुटन बढ़ाती है, डुबो बस्तियां बाढ़ जल में विध्वंस कहर बरपाती हैं, कर संक्रमित रोगों को बीमार जन कर जाती है, बचे खुचे पेड़ों की संख्या, ये मुंबई पे लागू है, बचे खुचे पेड़ों की संख्या कुछ और घटा जाती है, ढहा छत निर्धन के सर से, ढहा छत निर्धन के सर से आंसू खून के रुलाती है, गड्ढों से भर सड़कों को, गड्ढों से भर सड़कों को मंजर घातक रचाती है, अकस्मात किसी जीवन में बन मौत कालीमा छाती है, घर भर कर कुछ जनों का, घर भर कर कुछ जनों का खूब खुशहाल कर जाती है, हो बदहाल लाचार जनता पेयजल को तरस जाती है, मासूम सी बूंदे अलग अलग, मासूम सी बूंदे अलग अलग किरदार कहां से पाती है, क्यों कुटिल क्रूर शोषण तंत्र का विवश अंग बन जाती है। धन्यवाद।